back a year ago. It's Shalini. Welcome back to my channel. I really hope you guys are doing well. So in today's video, I'm going to show you and talk about my top 7 nude lipstick 2022 edition. मैंने ऐसा वीडियो पास में किया हुआ है already. My top 5 nude lipstick part 1 and part 2. But I must say, this is like an upgraded version. I have different undertone and shades for my skin tone. So if your skin tone is similar to my skin, you're going to love this video for sure. So without further ado, let's begin. The first shade is Lakme Forever Matte Liquid Lip Color in the shade Mauve Ecstasy. It has a doe foot applicator. I'm not a big fan of the applicator because it's very stiff. So, आपको एक दो बार dip करना पड़ता है ताकि आप अपने पूरे lips में अच्छे से lipstick apply कर सको. तो आप लोगों ने देखा एक बार dip किया, फिर मैंने lower lip को cover किया. उसके बाद मुझे दोबारा dip करके product को निकालना पड़ा to apply that on my upper lips. I'm a huge fan of the formula and the color though, guys. ये color में with or without makeup rock कर सकती हूँ. इतना खूबसूरत लगता है वो मेरे pigmented lips पे. Also, once it will dry down completely on your lips, it will transfer just a tiny tiny bit. उसके बाद this is gonna be completely matte lipstick and it has a comfortable matte formula. If you will eat or drink something, it will wear off from the center of your lips, but you can reapply this formula on your lips. और ऐसा लगा कि आपने एकदम fresh coat of lipstick apply किया है when you reapply the lipstick. This is my second purchase of this lipstick, guys. इतना ज़्यादा पसंद आया ये color, especially for my skin tone. Next nude color is a brown nude color. This is Lakme Absolute Melt Matte Mini Liquid Lip Color in the shade Brown Souvenir. मुझे बेहद ज़्यादा पसंद है इसका color, formula, applicator. Everything is so beautiful. एक ही dip में आपको opaque color मिल जाता है आपके lips में. It takes around 30 to 40 seconds to dry down completely on your lips. Again, I can wear and rock this lipstick with or without makeup. मैं जब makeup नहीं लगाती ना, मैं mostly यही वाला lipstick पहनना पसंद करती हूँ. Also, the first layer of this lipstick will transfer just a teeny tiny bit. उसके बाद gradually this is gonna become a matte lip. Stick. It has a comfortable wear. If you will eat or drink something, it will wear off from the center of the lips. But again, you can reapply this lipstick throughout the day. Formula itna zyada acha is liquid lipstick ka ki it doesn't suck out the life from your lips, and that's something that I really really like about it. Isliye ye wala bottle bhi mera second purchase of this color Brown Souvenir. नेक्स्ट है फेसेस कनाडा कम्फी मैट लिक्विड लिप कलर इन द शेड फिक्स इट फॉर यू. सो इस लिपस्टिक को अप्लाई करने का एक तरीका है जो मैं आपको बताती हूँ. फर्स्ट आई लाइक टू अप्लाई दिस लिपस्टिक ऑन दी लोअर लिप्स एंड देन आई विल पर्स माई लिप्स टूगेदर. उसके बाद सिर्फ जहां जहां पे मुझे लिपस्टिक नहीं दिख रही ना, वहां मैं भी थोड़ा सा और अप्लाई कर दूंगी एंड देन विद द हेल्प ऑफ माई फिंगर आई विल स्टार्ट स्मजिंग दैट लिपस्टिक ताकि वो अच्छे से मेरे लिप्स पे सेटल हो जाए. अगर मैं ये ट्रिक नहीं अप्लाई करूंगी ना, देन आई ऑलवेज एंड अप यूजिंग मोर प्रोडक्ट ऑन माई लिप्स और लिप्स बहुत ही हैवी लगता है. सो दिस इज समथिंग दैट आई लाइक टू डू व्हेन आई एम वेयरिंग दिस लिप कलर विथ मेकअप और विदाउट मेकअप. सो विदाउट मेकअप भी सेम तरीके से मैं इस लिपस्टिक को अप्लाई करना पसंद करती हूँ एंड आई कैन रॉक दिस लिपस्टिक विद और विदाउट मेकअप. यू गाइस, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगता है ये मेरे लिप्स पे. अगर मैं फॉर्मुला की और बात करूँ ना, तो यू हैव टू मेक श्योर की दैट यू हैव स्क्रब्ड योर लिप्स प्रॉपरली, अप्लाइड अ लिप बाम, रिमूव द एक्सेस लिप बाम, उसके ऊपर आप ये लिपस्टिक अप्लाई करो बिकॉज दिस इज स्लाइटली ड्राइंग ऑन द लिप्स. और मैंने एक चीज नोटिस की कि इवन दो दिस इज लाइक अ स्लाइटली ड्राइंग लिपस्टिक, यू डोंट फील लाइक एक्सट्रीमली अनकंफर्टेबल विद दिस लिपस्टिक ऑन लिप्स. इट्स जस्ट दैट लिप बाम बहुत ही ज्यादा जरूरी है इस लिपस्टिक के अंडरनीथ. और एक बार ये लिप सेटल हो जाता है आपके लिप्स पे, इट हैज अ नॉन ट्रांसफरेबल फॉर्मूला. इट वोंट ट्रांसफर स्मज और बर्ज फ्रॉम योर लिप्स. सो दिस कलर इज अ स्टर्निंग पीची न्यूट कलर. मैं ऐसे कलर पहनना बहुत ज्यादा पसंद करती हूँ, मेरे स्किन टोन पे काफी ज्यादा सूट करता है. सच अ यूनिक कलर आई वुड से दिस लिपस्टिक हैज. नेक्स्ट लिपस्टिक इज माई ममर्थ नेचुरली मैट लिक्विड लिप कलर इन द शेड चॉकलेट ट्रफल. इट हैज अ टीयर ड्रॉप एप्लीकेटर. बहुत ही सॉफ्ट है इसका एप्लीकेटर एंड विद वन स्वैप यू गेट गुड पिगमेंटेशन. बट आई हैव अ वे टू अप्लाई दिस लिपस्टिक. सबसे पहले आप लोगों ने देखा लोअर लिप्स पे अप्लाई किया. आई विल जस्ट पर्स माई लिप्स टूगेदर. जहां जहां पे मुझे लिपस्टिक नहीं दिख रहा है, वहां पे आई विल अप्लाई मोर लिपस्टिक एंड देन आई विल फैन माई लिप्स. इट टेक्स अराउंड 30 सेकंड टू ड्राई डाउन कम्प्लीटली. कलर इज सो डिफरेंट फ्रॉम ब्राउन सोवीनियर. इट हैज हिंट ऑफ ऑरेंज इन इट. इट लुक्स वेरी ब्यूटीफुल ऑन माई पिगमेंटेड लिप्स. सो आप लोगों ने देखा मैंने सिर्फ एक ही लेयर अप्लाई किया था. मुझे एक ही लेयर ही अप्लाई करना पसंद है, तो उसकी वजह से ना कभी कभार माय लिप्स पीक्स थ्रू दिस फॉर्मूला एंड थ्रू दिस कलर व्हिच आई ट्रूली लाइक. आई फील लाइक इट लुक्स मोर नेचुरल ऑन द लिप्स. सो आप लोगों ने देखा विद और विदाउट मेकअप इट वाज लुकिंग सो ब्यूटीफुल ऑन माय लिप्स. दिस फॉर्मूला इज कंप्लीटली ट्रांसफर प्रूफ. आई वॉन्ट दिस लिपस्टिक अ लॉट ऑफ कैमरा विदाउट मेकअप. यू नो इफ आई वॉन्ट टू रन एरेंस आई विल जस्ट वेयर दिस लिपस्टिक एंड हेड आउट ऑफ माई हाउस एंड नथिंग एल्स ऑन माई लिप्स. विदाउट मेकअप मैंने इसे ज्यादा पहना आई वुड से.
Next up, I have Wet n Wild Color Icon Lip Liner in the shade Chestnut. This is one of my favorite lip liner, guys. मैं इसे एज अ लिप लाइनर भी पहनना पसंद करती हूँ, एज अ लिपस्टिक भी पहनना पसंद करती हूँ. ये कलर इतना स्टनिंग लगता है मेरे पिगमेंटेड लिप्स पे. दिस इज मेंट फॉर ब्राउन स्किन टोन, ट्रस्ट मी. एंड दिस इज मोर ऑफ अ बेस कलर फॉर मी, यू नो. अभी आप लोग देख सकते हो, विद और विदाउट मेकअप दिस कलर इज लुकिंग सो ब्यूटीफुल ऑन माई लिप्स. सो आई यूजली लाइक टू वेयर दिस एंड पेयर दिस लिपस्टिक विद सम अदर न्यूड कलर दैट आई ओन, यू नो. आई विल जस्ट अप्लाई दिस लिपस्टिक ऑल ओवर माई लिप्स. सेंटर पे समटाइम्स आई विल अप्लाई लाइक अ पिंक न्यूड और पीच न्यूड. सो आई वांट टू शो यू वन ऑफ माई फेवरेट कॉम्बो विद दिस लिप लाइनर. सो पहले मैंने वेट एंड वाइल्ड चेस्टनट लिप लाइनर अप्लाई किया अपने लिप्स पे. उसके बाद सेंटर पे फिक्स इट फॉर यू जो कम्फी मैट लिप फॉर्मुला आपको बताया ना फेसेस ग्लिटर का, वो अप्लाई किया मैंने अपने सेंटर पे. और आप लोग देख सकते हो मुझे एक नया न्यूड कलर मिला. मुझे ऐसा कॉम्बो अप्लाई करना इसलिए भी पसंद है क्योंकि आउटर पेरीमीटर ऑफ माई लिप्स आर पिगमेंटेड, सो इट काइंड ऑफ कॉन्टोर्स माई लिप्स और लिपस्टिक और निखर के आती है. Next up, I have Just Herbs Vegan Matte Liquid Lip Color in the shade Rosewood Pink. It has a teardrop applicator. काफी soft है इसका applicator. और इस lipstick को apply करने का भी एक तरीका है, especially for my pigmented lips. What I like to do, just make sure कि my lips are scrubbed and moisturized properly. I won't remove the excess lip balm. So I just applied lipstick on my lower lips. I pursed my lips together and with the help of my finger, मैंने अच्छे से smudge कर दिया इस lipstick को. And ये जो lip color है ना, it is a true peachy nude color for my lips and for my skin tone, you know. अगर मैं इसका color compare करूँ, fix it for you, कम्फी मैट फॉर्मुला जो फेसेस कैनेडा का आपको दिखाया, दैट वॉज लाइक अ ब्राइटर पीची न्यूड कलर. दिस इज लाइक अ वेरी लाइट वर्जन ऑफ दैट कलर. फॉर्मुला थोड़ा सा ट्रांसफर होता है, ज्यादा नहीं. विद और विदाउट मेकअप आई कैन वेयर दिस फॉर्मुला फॉर श्योर, बट मैं विदाउट मेकअप इसे बहुत ही रेयरली पहनना पसंद करती हूँ. विद मेकअप ही अच्छा लगता है मेरे ऊपर ज्यादा. जो फेसेस कैनेडा का फॉर्मुला था ना, दैट वॉज मोर ऑन द ड्राइंग साइड, बट दिस इज अ कम्फर्टेबल मैट फॉर्मुला. इट वोंट सक आउट द लाइफ फ्रॉम योर लिप्स, इट इज दैट हाइड्रेट योर लिप्स प्रॉपरली, दैट्स इट. अगर आप कुछ खाते पीते हो तो ये सेंटर से निकल जाता है, बट अच्छी बात ये कि यू कैन डेफिनेटली apply this lipstick on your lips. ऐसे crumble नहीं होता आपके lips के बीच में ये. Next color is a recent discovery. This is by Essence Stay 8-Hour Waterproof Lip Liner in the shade 05 Famous. Such a stunning dusty rose pinky nude color this is. बहुत ही अच्छा लगता है मेरे pigmented lips पे. With or without makeup, I can wear this lipstick. और मैंने ज़्यादातर इसे without makeup ही पहना है. मैं इसे ज़्यादातर as a lipstick पहनना पसंद करती हूँ. और आप लोग देख सकते हो, because I have pigmented lips ना, so natural color of my lips are showing through this formula and that is something that I truly enjoy. क्योंकि कभी-कभार ऐसे light colors जो होते हैं ना, अगर आप अपने lips पे apply करो without makeup, it looks like आपने अपने lips पे कोई पेंट अप्लाई किया है. बट दिस फॉर्मुला इज सो कंफर्टेबल. दिस इज वॉटर प्रूफ, दिस वोंट ट्रांसफर एट ऑल. दिस इज वेरी कंफर्टेबल टू वेयर एज वेल. वन ऑफ माई फेवरेट पिंकी डस्टी न्यूड कलर दिस इज. So this was the video for today. इन सारे लिपस्टिक्स के आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे. लुक फॉर ग्रेट डिस्काउंट एंड डील्स ऑनलाइन, क्योंकि ऑनलाइन कुछ ना कुछ ऑफर आपको मिल जाएगा डेफिनेटली. इन लिपस्टिक्स के अलावा भी मेरे पास कुछ और डिफरेंट न्यूड कलर्स हैं, बट वो मेरे स्किन टोन को इतने सूट नहीं करती या कुछ का फॉर्मूला मुझे पसंद नहीं, इसलिए मैंने इंक्लूड नहीं किया. और कुछ ऐसे फॉर्मूला और लिपस्टिक कलर्स अभी भी हैं मार्केट में जो मैंने ट्राई नहीं किया है. सो फ्यूचर में हो सकता है इसका एक और पार्ट बन जाए. उसके लिए मुझे और लिपस्टिक्स ट्राई करने पड़ेंगे. ऑन दैट नोट, अगर आपको आज ये वीडियो पसंद आया, देन प्लीज मेक श्योर यू सब्सक्राइब टू माई चैनल इफ यू हैवंट ऑलरेडी. लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो विद फ्रेंड्स एंड फैमिली, एंड कमेंट और बिलो लेट मी नो विच वन वॉज योर फेवरेट कलर एंड विच वन यू वुड लाइक टू बाय. एंड आई एम गोना सी यू गाइस विद ब्रांड न्यू कंटेंट प्रीटी सून ऑन दिस चैनल. बाय एवरीवन, टेक केयर.